दोस्तों, जैसे अगर आप कम इन्वेस्टमेंट में एक अच्छा और प्रॉफिटेबल बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो पोल्ट्री फार्म बिजनेस 2026 में एक बेहतरीन ऑप्शन बन चुका है। चिकन और अंडों की डिमांड हर दिन बढ़ रही है, इसलिए इस बिजनेस में कमाई के मौके भी काफी ज्यादा हैं। आप इसे छोटी जगह से भी शुरू कर सकते हैं और धीरे धीरे अपने बिजनेस को बड़ा बना सकते हैं। इस बिजनेस में सबसे जरूरी चीज होती है मुर्गियों की सही देखभाल, साफ सफाई और अच्छी क्वालिटी का फीड। अगर आप सही प्लानिंग और मेहनत के साथ काम करें तो हर महीने अच्छी इनकम कमा सकते हैं। आज बहुत से लोग पोल्ट्री फार्मिंग से लाखों रुपए कमा रहे हैं। अगर आप भी 2026 में अपना खुद का सफल बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो पोल्ट्री फार्म बिजनेस आपके लिए एक शानदार मौका हो सकता है।